नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एमपी चौरसिया फ्रॉम दिल्ली। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में स्लीप के बारे में बात करी थी और कुछ प्रश्नों के जवाब दिए थे। आज हम नींद के बारे में ही आगे बढ़ते हैं, खर्राटे के बारे में बात करते हैं। आपने बहुत सारे लोगों को सोते समय खूब खर्राटे लेते हुए देखा होगा। दोस्तों, हाल फिलहाल की स्टडी में देखा गया है कि बच्चे में भी ये समस्या आम हो रही है। कानपुर के जीएसवीएम मेडिकल कॉलेज की एक स्टडी में यह दावा किया गया है कि मुंह से सांस और खर्राटे अब ज्यादा लेने लगे हैं बच्चे, यानी ज्यादा बच्चों में यह बीमारी दिखने लगी है। वहां पिछले एक साल में 1600 बच्चों की सर्जरी हुई, तो इसलिए फिर स्टडी किया गया और पता चला कि बच्चों में ये चीज ज्यादा ही देखी जा रही है। तो आज हम बात करते हैं कि आखिर ये समस्या है क्या, क्यों हो रहा है और उसका क्या निदान है। दोस्तों, खर्राटे केवल मोटे वयस्क और बुजुर्ग ही नहीं लेते हैं, अब बच्चे भी खूब खर्राटे ले रहे हैं। वजह है एडिनॉइड हाइपरट्रॉफी, हिंदी में उसे कंठशूल बोलते हैं। ये एडिनॉइड हाइपरट्रॉफी बीमारी में बच्चों को सांस लेने में समस्या होती है, इसलिए वो मुंह से सांस लेने लगते हैं क्योंकि नाक बंद महसूस होने लगता है, तो इसलिए वो मुंह खोलकर सांस लेते हैं और नींद में खर्राटे आने लगते हैं। स्टडी में ऐसा देखा गया कि 5 साल में ये कंठशूल की समस्या से ग्रस्त बच्चों की संख्या लगभग 5 गुनी हो गई है और ज्यादातर गार्जियंस इस पे ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो लिहाजा बच्चों को अस्पताल लाने में देरी हो रही है। यदि बच्चा खर्राटे ले रहा है तो आप अलर्ट हो जाएं और डॉक्टर को दिखाएं। एक्चुअली ये एडिनॉइड्स ग्लैंड गले में अंगूर के छोटे छोटे गुच्छे जैसी कई उभारों वाली ग्लैंड होती है, जो नाक के पिछले हिस्से और गले के जंक्शन पर जोर पर होती है और ये जन्म से 12 साल की उम्र तक बढ़ती है, उसके बाद सिकुड़ने लगती है। वयस्क में बहुत छोटी हो जाती है, बट इसका काम है इन्फेक्शन से लड़ने में शरीर की मदद करना और उसके उससे फायदा ये होता है कि शरीर में एंटीबॉडी बनती है और इन्फेक्शन से शरीर फाइट करता है। ये एडिनॉइड ग्लैंड जो है वो नाक के माध्यम से शरीर में प्रवेश करने वाले बैक्टीरिया और वायरस को रोककर शिशु को मदद करता है, बच्चों को मदद करता है। लेकिन कई बार संक्रमण यदि बहुत ज्यादा हो तो ये नियंत्रित नहीं कर पाता उसे और इसी का एडिनॉइड ग्लैंड्स का साइज बढ़ने लगता है और इतना बढ़ने लगता है कि सांस लेने में समस्या होने लगती है, नाक के रास्ते को ब्लॉक करता है, सांस में समस्या होती है और अन्य दिक्कतें भी होने लगती है। यदि इसका निदान नहीं हुआ तो इसके कारण कान में अंदर अंदर इन्फेक्शन हो जाता है और कान की सर्जरी करानी पड़ सकती है। तो इसलिए चौकन्ना रहने की जरूरत पड़ती है और इस एडिनॉइड ग्लैंड को निकालने की जरूरत पड़ जाती है और उसकी सर्जरी की जाती है। इस बीमारी के लक्षण क्या है? नाक से सांस लेने में समस्या होना, कान बहना, खर्राटे लेना, बार बार गला खराब होना, निगलने में कठिनाई होना, गर्दन में सूजी हुई ग्रंथियां दिखना, यदि मुंह खोल के देखा जाए तो ग्रंथि दिखेगी, ग्लैंड दिखता है बड़ा बड़ा, होंठ फटना, मुंह सूखना और स्लीप एपनिया यानी नींद में खलल, दिक्कत। तो ये लक्षण यदि हैं तो अपने बच्चे को आप डॉक्टर से दिखाएं ताकि इसकी डायग्नोसिस हो सके और इसका निदान हो। पहले इसकी सर्जरी थोड़ी डिफिकल्ट होती थी, पर अब उस टेक्नोलॉजी से नहीं होती। अब आजकल एंडोस्कोप के माध्यम से माइक्रो डिब्राइडर से सर्जरी आसान हो गई है, तो बहुत आसान सर्जरी है, इसको करा लेना चाहिए और बच्चे को इससे निजात मिल जाती है। तो फिर वो मुंह खोल के सांस नहीं लेते और खर्राटे भी बंद हो जाते हैं। यही नहीं, कान बहने की जो समस्या है उससे भी निजात मिल जाता है। तो इसलिए सतर्क होना ज्यादा जरूरी है। आमतौर पे ये लड़कियों की अपेक्षा लड़कों में ज्यादा देखा गया है, 60-40 का रेशियो होता है और लड़कों में ज्यादा होता है।
तो आप ध्यान रखें, और यदि ऐसा आपके बच्चे में दिख रहा है तो आप अलर्ट हो जाएं, अपने डॉक्टर से मिलें और ईएनटी स्पेशलिस्ट से मिलें ताकि इसका निदान हो सके। तो दोस्तों, इसी तरह की जानकारी के साथ फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्टे हेल्दी, स्टे फिट। नमस्कार।